वो हिंदुस्तान जान ला रहा है वो स्वराज 735 FE 1994 का मॉडल है। 1,50,000 रुपये इसका प्राइस रखा गया इस ट्रैक्टर का। और ये तलवंडी साबो पंजाब के अंदर ये ट्रैक्टर है। बुधवार को यहाँ ट्रैक्टर मंडी लगती है, बहुत बड़ी मंडी है। दूसरी वीडियो में इसके बारे में भी और सभी ट्रैक्टरों के बारे के मॉडल और प्राइस बताऊंगा। और जैसा कि मैं इस ट्रैक्टर का ओवरव्यू दिखाता हूँ आपको। ये 1993 का मॉडल है और 1.5 लाख इसका प्राइस है। फ्रंट टायर जो इसके 90% के करीब टायर हैं। मुडगार्ड के साथ ये ट्रैक्टर है। जो इंजन है साफ़ सुथरा इंजन है एकदम। तो इधर बैटरी बॉक्स अपना ये ओवरव्यू में ये इधर पायदान लीवर वगैरह सारी चीज़ें। जो मीटर है वो अपना ये है आपके सामने, जो भी मीटर है। इधर ये सीट वगैरह। तो पिछला टायर है बिल्कुल नया टायर है भाई, 100% टायर है इसका पिछला टायर। 12.428 के साथ ये टायर है पिछला। और इन्होंने हाइड्रोलिक सिस्टम भी लगवा रखा है पीछे, आप अपना हाइड्रोलिक यूज़ कर सकते हो। ये लिफ्ट पीछे इन्होंने एक एक्स्ट्रा सीट भी लगवाई है। और मुडगार्ड सेफ्टी के लिए इन्होंने अपना वाइब्रेशन कम करता है, सेफ्टी भी बढ़ाता है ट्रैक्टर की। इधर ये अपना लुक वाइज 735 एकदम बिल्कुल मैकेनिकल ट्रेनिंग के साथ ये ट्रैक्टर है अपना। ये 3 सिलेंडर इसका पंप है। 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है ये पंप होगा इसका अपना। जो ट्रैक्टर स्पेसिफिकेशन है वही है पूरी। और ये ऑयल वाले एयर क्लीनर के साथ ट्रैक्टर है। फिर ये पायदान अपना है सारा, इंडिकेटर वगैरह ओरिजिनल के साथ वाले ये ट्रैक्टर है। और आपको ये ट्रैक्टर लेना है तो आप तलवंडी साबो पंजाब के अंदर ये ट्रैक्टर मंडी के अंदर आप ये ट्रैक्टर आके ले सकते हो। और प्राइस भी बार्गेनिंग करके थोड़ा ऊपर नीचे भी कर सकते हो। 1993 मॉडल 1.5 लाख रुपये इसका प्राइस रखा गया इस ट्रैक्टर का। थैंक यू दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक करना, शेयर करना। थैंक यू दोस्तों।